अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल वेला बसरा। अल्लाह के रहमत फजल करम शुक्र के साथ आज का व्लॉग करते हैं शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह जी मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम जा रहे हैं जी राजा बाज़ार दुकान का कुछ सामान लेने। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। अब पहले से मेरी सेहत काफ़ी अच्छी है माशाल्लाह। आज मैंने व्लॉग स्टार्ट कर लिया तो अभी चलते हैं जी। ए, ए, जिधर हमने जाना है भाई ने गाड़ी स्टार्ट कर ली है। माशाल्लाह व्यूअर्स, अभी हम रास्ते में पहुंच चुके हैं, तकरीबन चहान पहुंच चुके हैं। ये मेन चहान अड्डा है। माशाल्लाह व्यूअर्स, काफ़ी इंटरेस्टिंग हो रही है माशाल्लाह। तो अभी हम थोड़ा सा आगे पहुंच चुके हैं स्मार्ट सिटी तक। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। वेलकम टू बैक व्यूअर्स। अभी हम पहुंच चुके हैं जी बिस्किट फैक्ट्री चौक पर। अभी हमने इधर होटल में नाश्ता वगैरह करना है माशाल्लाह जी। मैं वीडियो थोड़ा सा और वीडियो बनाने से ये पूड़ी वगैरह नान वगैरह मंगा लिया। अब चाय वगैरह पीते हैं माशाल्लाह जी। उसके बाद गाड़ी रवाना करते हैं जी माशाल्लाह। मैंने वीडियो नज़र पड़ी ये टांगे पर, आपने देखा होगा शायद शीशे में। माशाल्लाह बहुत अच्छा टांगे वाला था। ये भी हम जा रहे हैं जी माशाल्लाह। रास्ते पे अभी मेरा होश ही नहीं रहा था कि उधर वीडियो बनाऊँ सिर्फ, और सामान लेकर अभी घी की वीडियो बना रहा हूँ और पैम्पर्स वगैरह की। ठीक है माशाल्लाह, बाकी सारा सामान की ख़रीदारी कर ली है माशाल्लाह जी। तो अभी हम रास्ते में आ रहे हैं तो एक और बात है, ये जो वहाँ ट्रक खड़े, एक दिन इधर बहुत ट्रक वाला लगा रहा था, ट्रक गिर गए थे। तो अभी हम आ रहे हैं जी वापसी, स्मार्ट सिटी तक पहुँच चुके हैं माशाल्लाह जी माशाल्लाह। खैर खैरियत से वापस आ रहे हैं। अभी 3:01 हुआ है हम टाइम। तो माशाल्लाह अभी गाड़ी वगैरह पार्क कर दिया सारा कुछ। तो ये मैंने 170 और 125 को चादर वगैरह भी लगा दिया, पल्ला लगा दिया, साफ़ कर दिया माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये हमारी सुजुकी बोलान है। ठीक है, ये 2016 मॉडल है माशाल्लाह। ये हमारा डेरा है जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के रहमत फजल करम के साथ अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये मेरी शॉप है माशाल्लाह, प्यारी सी अच्छी सी। अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, शुक्रिया। अल्लाह ने के बाद आखिरी बात, गाड़ी एहतियात से चलाएं। वो राजा बाज़ार वाली मैं बात बता रहा था कि वो हमसे गाड़ी नीचे गिर गई वो खाई में, आपने वीडियो देखी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, शुक्रिया। अल्लाह ने के बाद, अल्लाह हाफिज़।